हेलो हाय नमस्कार मु आमी स्वागत करुचे हमर A1 मल्टी क्रिएशन को आपणकर आपणको सर्दी होउची काश होउची कंफ होउची जर छाडू नाही तो मु आपणो पय बहुत भलो रेमेडी टी नै आसेंती मते फॉलो करंतु से जहा कि मु आपणको अपडेट देई परिबी जोटा आपणको से तारु राहत मिलेबो। तो मु नहीं तुलसी पत्र गोटे रोच गोटे राम तुलसी पत्र गोटे श्याम तुलसी पत्र राम तुलसी हूँ ग्रीन कलर श्याम तुलसी हूँ श्यामल कलर बा कला कलर आम जोटा को कला कलर तुलसी कहती तो ताहा औषधीय बहुत इम्पोर्टान्स थाए। तो मु तुलसी नहीं तुलसी को भल भाव धोई नहीं सारा पर छेची नेली अदा को भी छेची नवा गोलमरीच को भी छेची नवा प्रत्येक छेची नहीं भितर आपण मो चैनल टी सब्सक्राइब करंतु लाइक करंतु शेयर मध्य करंतु मु कारण मु आउरी आगो को भलो भलो वीडियो आनिबी जोटा कि आपणको पई बहुत उपकार हबो। किछि सस्पेन गोटे ग्लास पानी नबा गोटे ग्लास रे पानी नहीं सारिला परे जहाँ भी इनग्रेडिएंट्स मु आपनको कहिछि ताहाको आमे सब पकई नबा पकई नहीं सारिला परे ताको फुटिबा पई मिनिमम 15 रु 20 मिनिट छाड़ी दबा जेमिति गोटे ग्लास रो पानी फुटी फुटी हाफ ग्लास होई परिबो। तो तापरे आमे ताहाको छाणी नबा छाड़ी नहीं धीरे धीरे पीवा जेमिति आमे चा पिउचंती सेमिति पीवा। तो ताको नॉर्मल होची ठंडा रखिबे तो उषुम उषुम जेमिति चा जेमिति हमको जेति गरम रे पियंती सेमिति पी परिबा। आपनको मो वीडियो केमिति लागिला आपण मते कमेंट माध्यम रे जणांतु। जय जगन्नाथ।